कुछ तो है इसके अंदर। ओ तेरे कुछ है। ओए भाग भाग। ये देखो गाइस, इसने तोड़ी है इसने। तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और नए ब्लॉग में। मेरा नाम है नेज और आप सभी का नेज कुमार ब्लॉग्स में मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं। तो गाइस अभी हम लोग निकले हैं घूमने के लिए और हमारे पीछे देखो कितने लोग जा रहे हैं। सारे घूमने जा रहे हैं अपने वाराणसी मंदिर पर और वहां पर मस्ती करेंगे। तो चलिए चलते हैं। तो गाइस अभी हम लोग आ गए हैं मंदिर पे और यहाँ पे सारे टहल रहे हैं इधर उधर। ए भाई साहब, एक और ये जिंदा है। जिंदा है। तू जा देखने दो। ओ जिंदा है। अबे भाई साहब। पंकज पकड़। रुक जाओ। और भाई साहब ये पूछ गया पानी में। ये देखो गाइस हमारे यहाँ का मंदिर कितना ही प्यारा लग रहा है। और ये सारे देखो क्या कर रहे हैं इधर। अब ये सारे जा रहे हैं इमली खाने के लिए। इमली बहुत सारी। हाँ। कहाँ गया? ए मारो ना। वो देखो फिर से आ गया एक दूसरा। पकड़ ले दिनेश, पकड़ ले। ये देखो पकड़ने जा रहा है गाइस। ये देखो सांप पकड़ने जा रहे हैं। भागा पकड़। पानी देख रहा है। पानी बोर दिया पानी। कितनी सारी इमली लगी हैं भाई साहब। चलो कौन कौन चढ़ेगा ऊपर? आ जाओ। ओहो सब सूखी इमली लगी हैं भाई तेरी। ओ तेरी, मगर पाती एक भी नहीं है। कौन जाएगा ऊपर? पंकज तुम जाओगे? ए टूट गई भाई। तो गाइस ये देखो दिनेश इमली तोड़ रहा है मगर इमली एक भी टूट नहीं रही है। जाओ ढीला लेकर आओ। जाओ सुभाष ढीला लाओ, हम तोड़ेंगे वहां। जाओ। तो गाइस अब मैं इमली तोड़ने जा रहा हूँ। एक बार में 5 इमली टूटेंगी। हटो दिनेश हटो। बड़ी ना फूट जाए। एक भी इमली गिरी नहीं है। ये इमली टूटी हमसे। सड़ी इमली हो भी। 10 करोड़ का जान गवा बैठी हो। अब आ गया है और अब मैं इसे पकड़ने जा रहा हूँ। इसे मैं पकड़ने जा रहा हूँ। देखना पूछ। भाग गया यार, भाग गया पानी में गया। मार थोड़ा ना रहे हैं। भाग गया। बहुत अच्छा पकड़ के देखना एक बस आप। कहाँ? हाँ यार नहीं है। 1 घंटे से कोशिश कर रहे हैं मगर इमली टूट नहीं रही है एक भी। ये टूट जानी चाहिए। ये टूटी। पंकज ने तोड़ी भाई, एक मिली। ये देखो ये एक और। ये एक लो एक।
चलो एक भी मिली नहीं मिली। नहीं मिली है, भाग चलो भाग चलो, बहुत हो गया। ये मिली एक, आधी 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 आधी, रुको रुको रुको, आधी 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 तुम लो, आधी पंकज, आधी हम। ये देखो गाइस, इसने तोड़ी है इसने। ये देखो सारे के सारे कहाँ जा रहे हैं, घूमते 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 घूमते। तो गाइस यहाँ पर काम चल रहा है और यहाँ से निकलने वाला रास्ता नहीं थी, तो यहाँ पर बने पुलिया। और ये देखो अब इधर से जाते बनेगा, जब पानी आएगा तो निकलते। नल है किस अंदर, है नल है इसके अंदर। तो गाइस उस दिन हम लोग आए थे तो बेर थे कच्चे, आज बहुत ही पक चुके हैं अच्छे से और मीठे भी बहुत हो गए हैं। ये देखो सारे के सारे पक चुके हैं। तो गाइस अभी देखो हम लोग किधर से निकल रहे हैं और ये देखो कहाँ से आ रहे हैं, निखा जंगल से। और मैं भी जंगल ही जंगल जा रहा हूँ। बगल में सरसों, बगल में सरसों और जंगल। ओए होए। और यहाँ से मंदिर देखो कितना लाजवाब लग रहा है। वो तेरी, और आ जाओ नीचे आओ, सबको आ जाओ। ये देखो मंदिर, ओए होए। अबे ये कहाँ है भाई साहब, ओ तेरी। अबे सच में दिनेश कितना गहरा है गड्ढा। सही में? हाँ अंदर कुछ रहता है, कुछ तो है इसके अंदर। ओ तेरी कुछ है, भाग भाग भाग। ओ तेरी, अबे कुछ था इसके अंदर, कुछ था, कुछ तो था। भाग चलो, पता नहीं क्या है, पता नहीं, हो सकता है सांप भी हो सकता है। भागो भागो। ओ तेरी ए भाई, अबे गड्ढा इसमें भी था एक। गाइस उसमें तो कुछ था मगर इसमें भी देखना कुछ है। ये देखो वो 300 के बीच में क्या है। अबे कुछ है इसमें भाई, कुछ है, कुछ तो है। नहीं है ये भी कुछ नहीं, अंदर होगा जो होगा। चलो भागो, चलो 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 जल्दी। ओ तेरी, पहले वाले गड्ढे के अंदर कुछ ना कुछ तो था, पता नहीं क्या था, मगर रुकना जरूरी नहीं है वहाँ पे, पता कौन सी चीज़ हो। हाँ और क्या, शाम भी हो सकता है या फिर लास्ट दिन भी हो सकता है तुम्हारा। तो गाइस बहुत देर से घूम टहल के फिर से आ गए हैं मंदिर पे, और मंदिर का नज़ारा इस टाइम बहुत ही बेहतरीन है। और सारे के सारे पीछे से आ रहे हैं धीरे धीरे करके। और ये देखो मंदिर की पुताई पूरी तरह से हो गई है। ये देखो पूरा पुताई हो गई है, अब स्टार्ट होगी। सलमान खान का वाला पोज दो। हाँ ये बोलो डायलॉग डायलॉग। और गाइस देखो कितने बड़े बड़े बेल लगे हैं। खाले देखो, ये देखो, खाले दे। ये देखो दिखाई पड़ रहा है यहाँ से। खाले चलो, बहुत नीचे, बहुत बड़े बड़े लगे हैं, बहुत बड़े बड़े। तो कौन से काम के तोड़ के वो तेरी। तो गाइस ये देखो बांस उठाओ प्रतियोगिता चल रही है। ए क्या भी नहीं, ये सारे के सारे बेर उठा रहे हैं, बेर। बांस बीचों बीच रास्ते में है, नेक काम करो। तो गाइस अब इस पे देखते हैं कौन कितनी दड़े लगाएगा। चलो लगाओ सुभाष, हाँ लगाओ लगाओ। आप दूसरा जाओ, पंकज के, पंकज पंकज दिनेश पंकज के उठा के दिखाई पास। हाँ जाओ चलो, हाँ चलो लगा के दिखाओ। हाँ लगाओ जल्दी जल्दी। पागल क्रिस गेल, चलो क्रिस लगाओ। चलो लगाओ
लगाओ। ऊपर जाओ हाँ चलो, हाँ चलो लगाओ, हाँ लगाओ दो, एक भी नहीं। तो गाइस ये देखो आ रहा है हमारा सब्सक्राइबर, फैन है हमारा। चलो डंडे लगाओ, डंडे लग रही हैं। मैं अब डंडे लगाने जा रहा हूँ ना, डंडे खड़े कैसे खड़े? ऐसे अरे छोड़ दो, अबे छोड़ दो, ऐसा तो क्यों दे? एक लगा दिखा दे, 2 10 ऐसे तो लगाई जाते हैं, 3 4 ऊपर ना लगा। तो गाइस अभी हम लोग जा रहे हैं घर, और ये देखो सारे पीछे पीछे हैं। चलो बोलो सभी लोग, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। और गाइस उस दिन हम चलते हुए जा रहे थे, आज लंगड़ाते हुए जा रहे हैं। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक कमेंट कर देना, ठीक है? अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।